चाचा एक नई कहानी सुनाऊं? सुना। एक बार तेरी घरवाली मेरे खेतों में आ जाती है और मुझसे बोलती है, देवर जी ये आपके टमाटर इतने लाल लाल कैसे हो गए? मैं बोला, भाभी जी कुछ नहीं, मैं अपने खेतों में नंगा घूमता हूँ इसलिए शर्म के मारे टमाटर लाल हो गए। अगले दिन भाभी भी कपड़े उतार के खेतों में घूमने लगी। टमाटर तो लाल हुए नहीं, खीरे इतने बड़े बड़े हो गए।